हेलो गाइस, मेरे नए वीडियो में स्वागत है। ये देखिए, गाड़ी वाले भैया मेरे पास आए थे। हमें कह रहे हैं ये गाड़ी चलाने में आगे से कट कट की आवाज़ आती है। अब इसे हम चला के देख रहे हैं। अभी तो हल्की हल्की आवाज़ कर रही है। ये देखिए, नीचे वाला पहिया है, हमें उसमें दिक्कत लग रहा है। अब इसे हम खोल के देखेंगे क्या दिक्कत है। टूट गया। तो गाइस देखिए, हमने इसे सही किया है। अब देख रहे हैं इसे चला के आवाज़ तो खैर नहीं कर रहा है। देखिए हमने क्या बदला इसमें। लो गाइस, इसका देखिए ये चीज़ ख़राब था, हमने नया डाला है तो आवाज़ बंद हो गया है। देखिए गाइस, ऐसी हमसे वीडियो के ई रिक्शा के बारे में जानकारी के लिए हमें प्लीज़ फॉलो करें।